1, सुबह खाली पेट सूप का पानी पीने से तेजी से वेट लॉस होता है और इसका असर 15 से 20 दिन में ही दिखाई देने लगता है। 2, एक चम्मच शहद में थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर मिलाकर चाटने से सर्दी, खांसी और जुकाम से आराम मिलता है। 3, सुबह खाली पेट हल्दी का पानी पीने से खून की सफाई होती है और आपकी स्किन भी चमकदार बनती है। 4, खीरे का सेवन सर्दियों में रोज करना चाहिए क्योंकि ये पानी की कमी को ठीक करता है और खून को भी साफ करता है। दोस्तों, 5, सोने से पहले और सुबह उठने के बाद तुरंत पानी पीते हो तो आपकी ब्रेन मेमोरी तेज होती है। दोस्तों,